मैम हम लोगों को क्या पेंसिल रबड़ लेनी है, क्रेयॉन्स और स्केच, मैम ये तीनों चीजें लेनी है। गुड इफ यू गेट ऑल थ्री। मैम हमारे पास स्केच नहीं है मैम। व्हाटएवर इज अवेलेबल देन गेट दैट। मैम पेन यूज कर सकते हैं हम स्केच की जगह, अगर आपके पास कलर्ड पेन्स हैं वो भी यूज कर सकते हैं। मैम थोड़े से ही है मैम, सारे कलर नहीं है उसमें। चाहिए बेटा, इट्स ओके। ओके मैम, कलर यूज करना आप ही की चॉइस रहेगी। यस, व्हिच एवर कलर यू वांट। ओके ऑलराइट, सो आई विल म्यूट यू ऑल। ओके, आई कैन सी सो मेनी पीपल विद योर वीडियोस ऑफ। प्लीज टर्न ऑन योर वीडियोस पीपल, सो दैट आई कैन सी, बिकॉज आई कैन सी द वर्क अदरवाइज दैट वी विल डू। So please turn on your videos. Kavya, Utkarsh, Mahi, Arav, Samriddhi, Siddhi, Naman, please turn on your videos. अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन का प्रॉब्लम है तब भी आप वीडियोस ऑन कर सकते हैं, क्योंकि आप बोल नहीं रहे हैं अभी। जब आप कुछ आंसर करेंगे उस टाइम पर, इफ यू फील देयर इज अ नेटवर्क इशू एट दैट मोमेंट यू कैन स्टिल टर्न इट ऑफ, बट राइट नाउ व्हेन यू आर नॉट स्पीकिंग इट विल कंज्यूम द सेम बैंडविड्थ पीपल, सो यू प्लीज टर्न ऑन द वीडियो। माही टर्न ऑन द वीडियो, आरव, समृद्धि, अब्दुल, प्रतीक, प्रयास, उत्कर्ष, रीना। Yes, Niyati. Ma'am, मैं ये मैम स्मॉल वाली शीट यूज कर सकती हूँ मैम, ये वाली। That's your choice. Okay. Ma'am, because मैम ये थोड़ी स्मॉल है। That's your choice, बेटा। Okay, ma'am, हम इसको ही यूज कर रहे हैं। Mahi, you are fine. Ma'am, I am fine. Because you were wearing the mask, no? All right. Fine. So people, do you remember we had started with the topic gratitude before you the share a break? Do you remember? हम gratitude topic पे बात कर रहे थे, जहाँ पर हमने एक video भी देखा था wherein the dog was helping the bird by giving the worm to him to feed the babies. You remember that video we had seen? Right. So it was about gratitude. So anyone remembers gratitude ka meaning kya hota hai? Anyone who remembers it? Samiksha? Gratitude hota hai. Jaise agar kisi ne hamari help kari, to hum uske liye thankful hain. Right. Kisi ne hamare liye kuch bhi kiya, we are thankful to that person, right? So it is not only about helping कि कोई हमारी help कर रहा है हम तभी help thank you feel करते हैं, it's a little more than that. Okay, Siddhant? Ma'am, excuse me, ma'am, हमारा network issue हो गया था, तो ma'am आपने अभी कौन सा topic पे हो? I've just started doing the recap. Okay, ma'am. Yeah. Yes, Aksham. Saksham, unmute. Saksham, I can't hear you. I can't hear you. Please check your input once for the volume. एक बार या तो बिना हेडसेट के आप बात करके देखिए। Yeah, speak now. No, I really can't hear you if you're speaking.
Just check your input once. Okay. All right. So, yes, gratitude, एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जब कोई हमारी help करता है तो हम thankful होते हैं, right? But it is not only limited to help, it's about somebody doing anything for you. So, let's say God has given us this morning, if God has given us air to breathe, right? So, we should be thankful for that also. So, whatever we have with us in our life right now, अभी मेरे पास जो कुछ भी है, राइट, या आज मैंने जो कुछ भी एक्सपीरियंस किया अपने लाइफ में मॉर्निंग से लेके अब तक, आई शुड बी थैंकफुल फॉर इट. सो इफ माय मामा गेव मी ब्रेकफास्ट, इफ माय टीचर्स हेल्प मी इन कंडक्टिंग क्लासेस एंड लर्निंग द कॉन्सेप्ट्स, एंड इफ गॉड गेव मी दिस ब्यूटिफुल डे टू मेक समथिंग बेटर आउट ऑफ इट, सो वी आर थैंकफुल टू एवरीथिंग इन लाइफ. ओके, सो दैट वॉज वन पार्ट ऑफ ग्रेटिट्यूड वेरिन यू आर थैंकफुल. The second part of it is random act of kindness. जो हमने वीडियो में भी देखा था, that when the dog was helping that bird, it was not helping ना कि bird मेरे लिए कुछ करेगा. The dog helped just because it wanted to help. It was out of kindness. So gratitude has two parts to it. One, when you are thankful for everything that you have in your life. आपके life में जो भी है, आप उसके लिए thankful हो God को या people around you. For giving those things to you, that's one part. And second part is random act of kindness. जब आप किसी के लिए कुछ करते हो, इसलिए नहीं करते कि आपको कोई मतलब है उनसे या वो आपके लिए कुछ करेंगे वापस, but you do it because you genuinely out of your heart, out of your compassion, you want to do it. Okay? So, are we all clear with random act of kindness का meaning क्या है? Just show me a thumbs up अगर हमें समझ आ गया. Kindness is when we help somebody not demanding anything in return. So, jab aap selfless hokar kisi ki help karte ho. Okay, Anand, Saksham, Niyati, Siddhant, right. Amrit, great. So, what you have to do now is, on that sheet, aapne koi three ways likhne hai, jisse ki aap kisi ki bhi help kar sakte ho. It could be related to some particular person or it could be in relation, it could be something in general. ओके, तो कुछ जनरल भी आप लिख सकते हो कि कैसे आप सबके लिए कुछ कर सकते हो, या किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए आप लिखना चाहते हो कि लाइक आई कैन डू दिस फॉर माय मदर, आई कैन डू दिस फॉर माय फादर. आप ऐसे भी लिख सकते हो फॉर अ पर्टिकुलर पर्सन, या आप जनरल लिख सकते हो. ओके, सो थिंक कि आप कैसे किसी की हेल्प कर सकते हो. एनी थ्री वेज, जस्ट थिंक ऑफ इट एंड राइट इट. And once you've written, just give me a thumbs up. Amrit, written three ways by which you can help somebody. Abdul, done. Okay, Lakshay has done. Ayushman has done. Another 1 minute, just quickly write it. Darsh, have we done? Darsh, aapne likh liye? Please unmute. Ma'am, kya karna hai?
आपने तीन वेज दिखने हैं आप किसी के लिए कैसे कुछ कर सकते हो. सो थ्री वेज हाउ यू कैन हेल्प पीपल. ओके या how many of you have written, please show me a thumbs up so that I get to know because the minute is also over. Aryan written. Aryan Ansari 5C. लिख लिया आपने. थ्री पॉइंट्स लिखने में इतनी देर लग रही है आप लोगों को. माई गॉड इट सीम्स यू हैव नेवर हेल्प्ड एनीवन. हाँ Varnik, please change your backdrop. I can see you. Please remove your background, Varnik. Vanshika, turn on your camera. Okay, Siddhant is done. Right, great, Siddhant. You want to say something, Siddhant? Ma'am, yes. I asked you want to say something because I saw you speaking. Aapko kuch bolna tha? Ma'am, no. Okay. Vanshika, have you written? Ma'am, I have joined this now. Ma'am, hamari na e-connect pe ma'am there is no link of the PD class. There is no link of the PD class. I could not understand that. Then how did you join the link, dear? Ma'am, by taking the help of my friend. Okay, I think you can inform your ma'am about it. Okay. Okay, ma'am. Yeah. Okay, Saksham has written. Darsh, you have written? You want to ask something, okay. Amrit has written. Ma'am, sabki issue aa raha, technical issue aega. App mein no data available dikhata hai. Classes ke e-connect pe. Okay. I think inform your teacher about it once. Okay. Yeah. Okay. Now people, if you remember, मैंने आपको last time भी एक चीज बोली थी. Gratitude is not about just listening. It's about practicing, right? Sarthak, can you please unmute yourself for a minute? Ma'am, yes. Yeah, Sarthak, we are not having here Pirates of Caribbean right now. Okay. I want to see you in a normal mode. Okay, ma'am. Ma'am, wait. Ma'am. Right. The day we'll have that, no, I'll definitely ask you to become that. Because okay. That's one of my favorite movies, okay? Right. Okay. So gratitude is all about practicing. तो आपको याद होगा पहले हमने इसी से बिगिन किया था. व्हाट वी आर थैंकफुल फॉर वी वर राइटिंग इट विद अस फॉर अ डे. देन द टास्क वाज गिवन टू यू फॉर अ वीक. यू राइट एंड सी व्हाट चेंज डू यू सी इन योरसेल्फ. राइट. बट मेजॉरिटी ऑफ यू और रादर मोस्ट ऑफ यू हैड नॉट डन दैट वर्क. नाउ दिस इज द थर्ड पॉइंट दैट यू आर डूइंग. हाउ टू हेल्प समबडी. आई विल नॉट आस्क आपने क्या लिखा है. आप इसे प्रैक्टिस करोगे. तो आपने जो भी थ्री पॉइंट्स लिखे हैं ना आप वो एग्जीक्यूट करोगे. किसी के लिए आप वो सब करोगे जो आपने लिखा है. अगर आपने मम्मा के लिए लिखा है तो आप मम्मा के लिए करोगे. आपने जनरल लिखा है तो आप किसी के भी साथ कर सकते हो वो.
ways that you've written, how you can help somebody, right? Just practice it. And after a few days, let's say whenever we have a next class, you will share with me कि आपने जब ये किसी का हेल्प किया राइट विदाउट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग फ्रॉम दैट पर्सन हाउ डिड यू फील अबाउट इट एंड व्हाट वाज द रिएक्शन ऑफ द अदर पर्सन फॉर यू. ओके, तो आप मेरे से दो चीजें शेयर करोगे इस एक्टिविटी को परफॉर्म करने के बाद. अभी आपने लिखा है जो आपने वही फॉलो करना है, राइट? आई हैव नॉट गिवन यू एनीथिंग, इट्स यू हु हैज रिटन इट दैट यू विल डू दिस, सो यू विल प्रैक्टिस इट नाउ. तो अब आप ये टास्क परफॉर्म करके मुझे नेक्स्ट क्लास में बताओगे कि कैसा आपको फील हुआ था जब आपने हेल्प किया किसी का, और उनको कैसा फील हुआ या उनका क्या रिएक्शन था व्हेन यू हेल्प देम. ओके, इज द टास्क क्लियर टू ऑल ऑफ अस नाउ? सो वी ऑल विल डू इट. शो मी अ थम्स अप इफ यू विल ऑल डू इट, कम ऑन. एंड आई डोंट वांट द वर्चुअल थम्स अप, आई वांट योर नॉर्मल थंब रेज्ड. Because that's the commitment that you're giving me. Right. So Saksham, Anshika, Niyati, Amrit, Ayush, I don't trust the virtual one. Darsh, right. Right, Ayushman. Siddhant, Darsh, Samiksha, Anant, no reaction. Sarthak, I don't trust virtual. Aryan, all right. Varnik. Anant, main virtual thumbs up nahin dekhungi. Kyunki virtual is not you. You are original. So you have to promise, right? Varnik, Vanshika, wow. Shagun, are you want to ask something or you are showing me thumbs up ki aap karoge? Arav has given a thumbs up. Yes, Shagun? Ma'am, नेक्स्ट क्लास में आप मुझे बताओगे कि जब आपने किसी का हेल्प किया तो आपको कैसा फील हुआ, ठीक है? और जिसका आपने हेल्प किया उन्होंने क्या रिएक्शन दिया आपको या उनको कैसा लगा, ठीक है? तो आप अपना एक्सपीरियंस भी बताओगे और उनका भी बताओगे. ओके, या All right, and the Purvi has a doubt. Yes, Purvi. Yes, Purvi. Excuse me, ma'am. Ma'am, आप क्या जाना कि next class में पूछोगे कि हमने किसकी help करी और उनका क्या reaction था, हमें कैसा लगा? Ma'am, हमारे साथ ऐसा हो चुका है. Ma'am, हमको हमारी मम्मी को चोट लगी थी, तो हमने घर का सारा काम किया था, उनकी help करी थी, तो ma'am उन्होंने very good कहा था. Ma'am, हमें भी अच्छा feel हुआ था. ओके, तो उन्होंने सिर्फ वेरी गुड कहा था या कोई और रिएक्शन भी दिया था आपको? उन्होंने कहा था कि आपने मेरी बहुत मदद करी है, थैंक यू. राइट, ग्रेट. सो यू विल डू द टास्क फर्दर टू सी और क्या रिएक्शन आ सकता है? कोई भी रिएक्शन आ सकता है. सो वी विल ऑब्जर्व दैट, ठीक है? आप करना, लेट्स सी व्हाट कम्स नेक्स्ट. यस अंशिका. मैम गुड आफ्टरनून. मैम वेरी गुड आफ्टरनून. मैम मेरे जो ब्रदर है ना, मैम कल हम अपनी स्ट्रीट में साइकिल चलाने गए थे, तो मेरा जो ब्रदर था वो पास में ही हमारी दुकान है, तो मेरा ब्रदर कह रहा था कि मुझे चीज चाहिए चीज चाहिए, तो वो मेरे बाबा ग्रैंडफादर के पास भाग के गया, उन्होंने उससे पैसे दिए और वो 10 रुपए लेके आए, उन्होंने कहा 5 रुपए की दोनों चीज ले लेना, तो मैम ने तो 5 रुपए का अपना ले लिया, पर मैम उनको 2 बिस्किट चाहिए थे और मैम वो 2 बिस्किट 5 रुपए के थे, तो मैम अपनी चीज उन अंकल को दे दी और कहा आप ये 2 बिस्किट दे दो, और मैम फिर वो दोनों बिस्किट लेके भाग गए और मैम 10 रुपए हो गए. फिर मेरे ग्रैंडफादर देख रहे थे, तो मैम उन्होंने कहा कि तू भी ले ले चीज, और फिर उन्होंने मुझे पैसे दिए वापस, तो मैम मेरे छोटे ब्रदर ने उसका फायदा उठा के मैम उन्होंने 100 रुपीज दिए थे, उन्होंने एक और पैकेट ले लिया और मैम हमें 2 ही मिले. एक तो मैम और मैम बाद में जब हम घर आए तो उन्होंने अपने बिस्किट भी शेयर नहीं किए, चुपचाप खाने लगे और मुझे कुछ भी चीज नहीं दी. एक तो मैम मैंने उनकी हेल्प की. वेरी ट्रू. सो अंशिका, इट डज हैपन एंड इट्स अ गुड लेसन दैट वी आर लिसनिंग. जरूरी नहीं है कि अगर आप किसी की हेल्प कर रहे हैं ना, आपको दूसरी साइड से अच्छा ही मिले कुछ. ओके, कई बार ऐसा भी होता है कि आप किसी के लिए कुछ करते भी है ना, तो पीपल विल नॉट पे अटेंशन टू इट.
वो रियलाइज ही नहीं करेंगे. एंड यू नो व्हाई? बिकॉज हम सब ऐसे हैं, क्योंकि हम कभी लाइफ में थैंकफुल नहीं होते. अगर हम एक छोटी सी प्रैक्टिस शुरू कर दें ना, कोई हमारे लिए कुछ करता है एंड वी स्टार्ट डूइंग इट, थैंक यू फॉर हेल्पिंग मी फॉर दिस, थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस, द अदर पर्सन विल ऑल्सो बिकम कॉन्शियस. एंड दिस आई एम टेलिंग यू व्हाई, बिकॉज आई हैव एक्सपीरियंस्ड इट माई सेल्फ. I was just having this conversation once, thank you, with my son. And the other day when I cooked food for him, he said me, I don't know out of few days what he recalled, and he said me, thank you, mama, for cooking food for me. And I kept looking at him, and then I recalled that conversation that we had. And since then, we have made this a practice. So when I see, let's say, if I am doing some work, and if I say him, don't disturb me for 10 minutes, I'm doing some work, because I don't have anyone to look after him otherwise. So then he'll sit, he will not come and bother me. So after that 10 minutes, I ensure I say that to him, thank you for giving me those 10 minutes to complete my work. Right? So, kai baar na hum log life mein realize hi nahi karte ki people are doing something for us. So if we make this as a conscious practice, ki let's say agar mama aapke liye roti lai hai, theek hai? ठीक है, मम्मा मम्मा ने वो करना है बिकॉज शी केयर्स फॉर यू. बट इफ यू विल से थैंक यू नो, शी विल बी मोर हैप्पी बिकॉज यू आर कंसिडरिंग हर एफर्ट. आप उनके एफर्ट को नोटिस भी कर रहे हो और उनको रिस्पेक्ट भी दे रहे हो. यस मैम. सो द सेम थिंग विल स्टार्ट एज अ साइकिल विद यू ऑल्सो. सो यू हैव टू ब्रिंग अबाउट दैट चेंज फर्स्ट, राइट? यस मैम. राइट. सो विच इज वाई, क्योंकि हम लोग कभी ग्रैटिट्यूड में लाइफ जीते ही नहीं है. कोई आज तक आपने कभी किसी को बोला है थैंक यू, मम्मा को पापा को, उन्होंने कुछ किया आपके लिए? मैम जब भी वो मेरे लिए कुछ लाते हैं तो मैं उनको थैंक यू बोलती हूँ. हाँ, वो जब कुछ बाहर से लाते हैं. हाँ अंशिका, वो घर पे तो रह के कुछ नहीं करते हमारे लिए, राइट? व्हेन योर मम्मा इज वॉशिंग योर क्लोथ्स, इज दैट नॉट द वर्क शी इज डूइंग फॉर यू? एक्चुअली मैम पापा को तो थैंक यू बोला जाता है जब मम्मा इज़ टेकन फॉर ग्रांटेड, आई नो, जबकि शी ऑलवेज डू एवरीथिंग फॉर हर. राइट, वेरी ट्रू. सो विच इज माय, यू नो, ये हम सबके साथ है. तभी मैंने आपको कहा इट्स नॉट अबाउट वन पर्सन, ये हम सबके साथ है, क्योंकि हम इसको टेकन फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि ये तो होना ही है. But we don't consider the effort the other person is putting for us. Okay, ma'am. Yeah, so begin. All of you begin with this and make it a rule for yourself. कि हर रोज आपके लिए कोई कुछ भी करेगा ना, वो सिर्फ एक पानी का ग्लास भी लाके देगा ना, then also you will say thank you. And you will see a change coming in your life. Really. Excuse me, ma'am. Yeah. And ma'am, मेरा ब्रदर ऐसा है, मैम मेरी भी क्लास चल रही होगी उसकी भी, मैम मुझसे कुछ पूछ रही हो ना, तब भी वो यही कहेंगे मेरे लिए पानी लिया, और मैं कहूंगी मुझे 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 काम करना है, तो वो पापा जी से शिकायत कर रहे थे कि मेरे पानी नहीं लाती, और फिर वो मुझे डांट पड़वाता है. फिर मैं उन्हें बताती हूँ कि मेरी क्लास चल रही है, मैम मुझसे कुछ पूछ रही थी, मैम वो बहुत ज्यादा चीटर है, और मैम वो खुद तो मेरे लिए लाते नहीं, मैं उनके लिए लाती रहती हूँ, पर मैम वो ऐसे करते रहते हैं जैसे कि मैं उनकी मेड हूँ. Change that. Anshika, change that pattern. Okay? If that's the way, very clearly say, I'll do this if you will help me with this. Okay? Hum sabko apne liye stand khud lena padta hai. Believe it or not, but yes, we have to stand. So, water ke liye aap ek alternate ye kar sakte ho, ki class se pehle, like what I do is, see, my water bottle is there on the table. Same I do for my son. I leave it on the table when he's having classes, कि जब उसको मन होगा वो अपना डाल के पी लेगा. Look for solutions. Okay? So keep the bottle handy or tell him class से पहले ही अपना bottle अपने पास रख के बैठना, बीच में कोई नहीं जा पाएगा. Simple. Just say that. Because कभी कभी हमें कुछ चीजें inculcate करनी होती है, और जब वो आपके लिए कुछ करता है ना, तो उसको thank you बोलो. So then he'll be more willing to help you. मैम उनके पास thank you बोला, उनके पास रख दो तब भी वो नहीं लेंगे, उनके बिल्कुल पास ही चीज रखी हो तब भी कहेंगे तू ही कर दे. वो हैबिट बन रहा है ना, क्योंकि पता है दीदी बैठी है, अब दीदी एक्सपेक्ट करेगी कि अब आप मेरे को डाल के दो, लेट्स इंटरचेंज. सो डू इट इन द फॉर्म ऑफ अ गेम, ठीक है? ओके, प्ले एज अ गेम, देन थिंग्स विल चेंज. क्योंकि अगर हम लड़ाई करेंगे तो कुछ नहीं होगा, बट अगर हम गेम खेलेंगे ना, देखते हैं कौन पहले ग्लास में वाटर डालता है. He'll definitely do it.
यस मैम, जब मॉम देखते कौन पहले वाटर लेकर आता है, he'll definitely do it. मेरी जो मम्मी है वो कहती है कि मेरे लिए पानी लाओ, तो वो पहले तो लाता नहीं, जब मैं जाती हूँ तब लाता है. और मेरी मम्मी कहती है कभी कभी कि जैसे उनके किसी चीज की जरूरत हो तो कहती है कौन पहले लाएगा, और वो काम नहीं करता है, तो इसीलिए जब मम्मी कहती है तो वो जल्दी से भग के ले आता है. मैं मम्मी फिर कहती है कि आप तो लिया है, आप तो कह रहे थे मैं तो नहीं लाऊंगा. Right, so he'll understand that language if you play and do it. Okay, right. Yeah, so we all will practice this now. Now I'll narrate a story to you and just listen to it carefully, right? There was a horse, very beautiful horse. Do you all know what are the qualities of horse, by the way? Aapko pata hai horse ki qualities kya hoti hain? Pata hai? Okay, who's going to share? Samiksha, would you share? Okay. Go ahead. I think the front is gone. Yes, Samiksha. Yes, ma'am. Ma'am, वो बहुत तेज होता है. Right. वो बहुत तेज होता है. ma'am, वो खड़े खड़े सो जाता है, I think. Okay. और कभी आपने notice किया है सबने कि जब वो भागता है, वो एक focused होता है बहुत. Right? हम उसके आईज के यहाँ ऐसे लगा देते हैं ताकि वो सीधा ही देखे, राइट? सो ही रन्स इन अ वेरी फोकस्ड मैनर, एंड अपार्ट फ्रॉम इट, इट लुक्स वेरी ब्यूटीफुल. कभी आपने हॉर्स की स्किन देखी है, कितनी शाइनी ब्यूटीफुल होती है, राइट? ओके, यू वांट टू ऐड समथिंग समीक्षा? मैम, और सॉफ्ट भी होती है बहुत. राइट, सो ऐसे एक हॉर्स था, वेरी ब्यूटीफुल, पीपल यूज्ड टू प्रेज हिम. बट उसको लगता था कि गॉड, आई कैन बी मोर ब्यूटिफुल प्रोवाइडेड अगर मेरे लेग्स थोड़े और पतले होते, मेरा बॉडी थोड़ा और प्रोपोर्शनेट होता, मैं थोड़ा और टॉल होता तो मैं और अच्छा दिखता. तो ऐसे ही वो गॉड से बोल रहा था. तो एक दिन ना गॉड आ जाते हैं एंड गॉड सेज, व्हाट हैपेंड हॉर्स, आई सी यू आर नॉट हैप्पी विद समथिंग. एंड हॉर्स सेज, गॉड, यू हैव ट्राइड मेकिंग मी ब्यूटिफुल, सब मेरे को प्रेज भी करते हैं, बट मुझे लगता है कि मैं ना थोड़ा और ब्यूटीफुल हो सकता हूँ. तो गॉड कहते हैं, ओके, क्या कमी लगती है आपको? हॉर्स सेज कि मुझे लगता है कि मेरी लेग्स ना थोड़ी और पतली होनी चाहिए, थोड़ी और लंबी होनी चाहिए. गॉड कहते हैं, ओके. फिर वो कहता है कि आई थिंक मेरी बॉडी ना थोड़ी प्रोपोर्शनेट होनी चाहिए. ओके, सो वो कहते हैं ठीक है. सो प्रोपोर्शनेट इन द सेंस, जो मेरी बैक है वो ऐसे नीचे, हॉर्स की थोड़ी ऐसे नीचे होती है ना जिसपे हम सैडल रखते हैं, तो वो चाहता था वो थोड़ी रेज्ड हो जाए, क्योंकि नीचे अगर आप देखोगे तो नीचे ऐसे कर्व बन रहा है, बट ऊपर जो कर्व आ रहा है वो ऐसे आ रहा है, राइट? सो प्रोपोर्शनेट इन द सेंस कि मेरी बॉडी ऐसे हो जाए, ऊपर से भी कर्व्ड और नीचे से भी कर्व्ड. तो गॉड सेज ओके. फिर वो कहते हैं आई थिंक मेरी थोड़ी सी जो नेक है ये भी थोड़ी सी आप लंबी कर सकते हो. So God says, okay. And God says, okay, whatever you have asked from me, I'll give you. And he blesses. Now, the moment the horse looks himself, he's shocked. He's looking like a camel now. And he says, wait, wait, God, I never asked you to make a camel. Camel is not at all beautiful. And the God says, but you only said, give me longer legs. So camel has it. You only said me, give me a proportionate body. Ki dono taraf se bulge jaye. Wo camel ke saath hota hai. You said longer neck. To maine thoda sa longer neck aapko de diya. Wo bhi camel ka hi hota hai. So I made you what you wanted to be. He said, no, no, God, I'm sorry. I think the way you made me, that was more beautiful. Please, please return back to me. I want to become the same one. And God says, okay. I'll make you what you were, and he changes it back to the horse. अब आपने इस स्टोरी से क्या सीखा? समृद्धि? समृद्धि, I can't hear you if you're talking. Okay. अपने घमंड नहीं समझ रही है अपने शरीर के ऊपर. मैम, चाहे इंसान चाहे कैसा भी हो, बट अपने ऊपर बिलीव नहीं करना चाहिए. अपने ऊपर क्या करना चाहिए?
इंसान कैसा भी हो अपने ऊपर, आपने लास्ट में क्या बोला? नहीं आवाज आया बेटा मेरे को, जस्ट चेक द सिस्टम वंस आई गेट बैक। ओके दर्श, मैम मतलब जितना मिला है उसमें कुछ रहना चाहिए, ज्यादा नहीं मांगना चाहिए। ज्यादा नहीं मांगना चाहिए, ओके। वंशिका मैम, द मोरल ऑफ द स्टोरी वाज दैट ये जो भी हमें गॉड ने दिया है तो हमें उसमें ही हैप्पीली रहना चाहिए। ओके, किसी ने एक चीज ऑब्जर्व करी कि हॉर्स थैंकफुल था कि मैं सुंदर हूँ, बट मुझ में ये कमी है, तो इसका मतलब सिर्फ हैप्पी होना है या ये है कि मैं जैसा हूं मैं अच्छा हूं, मुझे वैसा ही रहना चाहिए? सोचो, बिकॉज द गॉड फर्दर सेड, द गॉड सेज इन द स्टोरी फर्दर That I have created my every creation in a very peculiar way. जो qualities आप सबको चाहिए थी ना वो मैंने आप सब में डाली। So a camel needs certain qualities, so a camel is a camel. Horse को जो qualities चाहिए, it makes horse a horse, right? So this is what I have given to you as well. But लोग कभी खुश क्यों नहीं होते? क्या reason हो सकता है जो वो कभी अपने आप को अपनाते नहीं या खुद जैसे हैं वैसे नहीं रहते? क्या रीजन होगा सोचो, क्योंकि गॉड ने तो हम सब में वो क्वालिटीज दिए हैं जो हमारे पास होने चाहिए, विच इज व्हाट आई हैव सर्टेन क्वालिटीज, यू हैव सर्टेन क्वालिटीज, बट आई एम नॉट लाइक यू, राइट? डिस्पाइट वी ऑल आर ह्यूमंस, आई एम स्टिल नॉट लाइक यू एंड यू आर नॉट लाइक मी। सिमिलरली दर्श इज नॉट लाइक नियति एंड नियति विल नॉट बी लाइक लेट्स से समीक्षा, राइट? बिकॉज हम सब में कुछ क्वालिटीज हैं जो गॉड ने दिए हैं। सो व्हाट मेक्स मी मी इज मी मायसेल्फ, बट व्हाट स्टॉप्स अस फ्रॉम बीइंग मायसेल्फ, क्या चीज है जो मुझे मेरे जैसा नहीं रहने देती? व्हाई और व्हाट स्टॉप्स मी फ्रॉम एक्सेप्टिंग मायसेल्फ, लेट्स पुट इट दैट वेज। शगुन मैम, इस समय ये सीखा कि कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं ये ज्यादा सुंदर लग रही है, मेरे से ज्यादा सुंदर है, तो मैम हमें गॉड ने हमें इक्वल वो करा है। तो क्या ना से कंपैरिजन जब हम करते हैं शगुन, तब हम अपने आप को एक्सेप्ट नहीं करते, हमें लगता है हम में कमी है, सामने वाले में नहीं है, राइट? अब वो कंपैरिजन हम खुद भी कर रहे हो सकते हैं और कोई और भी कर रहा हो सकता है हमारे साथ, राइट? Yes, right. So definitely comparison is one of the reason. I totally agree. Aryan? Yes, ma'am. Kya reason ho sakta? Saba? Aap apne mein kami sochte ho ki hum sab apne kami nikalte hain apne aap mein. Bolte na? Main to aise nahi hu. Mere se to ye nahi hota. Wo to bahut acche se kar leta hai. Hum aise bolte hain, nahi bolte? Yes. राइट, इसको हम बोलते हैं सेल्फ क्रिटिसिज्म, राइट? तो कभी कभी क्या है, लोग हमें क्रिटिसाइज करेंगे, कभी कभी हम खुद को क्रिटिसाइज करते हैं, सो दिस इज सेल्फ क्रिटिसिज्म। तो ये सब चीजें जो हैं हमें अपने आप को वैसा नहीं रहने देती जैसे कि हम हैं। क्यों? क्योंकि हम अपने आप को या तो कंपेयर करते रहेंगे दूसरों के साथ, या फिर हम खुद को क्रिटिसाइज करेंगे कि मुझमें ये ठीक नहीं है, मुझमें वो ठीक नहीं है, और इसकी वजह से क्या होता है, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल गिर जाता है, हमारा सेल्फ एस्टीम गिर जाता है, राइट? सो कैन आई से कि इट इज इंपॉर्टेंट फॉर मी टू बी माई सेल्फ, बी योर सेल्फ, यू वी शुड बी माई ओन सेल्फ। हमारे लिए जरूरी होता है कि हम जैसे हैं वैसे ही रहें, यस और नो? तो क्या फायदा होगा मुझे अगर रितिका को रितिका जैसे रहने में, क्या क्या रीजन होगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट होगा उसमें? अगर मैं अपने जैसी रहूंगी तो कैसे वो मुझे हेल्प करेगा?
अंशिका मैम सबसे पहले तो मैम हैप्पी रहोगी ना ही मैम आपको कोई कंपेयर करेगा कि आप ऐसे और आप मैम आप उससे उससे कम बेटर हो या ऐसे और मैम आप भी अपना खुश होके काम करोगी डेफिनेटली सबसे पहले वील बी हैप्पी एंड यू रिमेम्बर हमारा थीम क्या है हम किस चीज पे काम कर रहे हैं व्हाट मेक्स मी हैप्पी तो अगर मैं जैसी हूँ अपने आप को वैसे ही एक्सेप्ट करूँ अपने पे वैसे ही प्राउड फील करूँ और किसी के कंपैरिजन के अंडर प्रेशर नहीं आऊं आई विल बी हैप्पी बट लेट्स से आई वांट टू लर्न समथिंग मुझे कुछ सीखना है मुझे लगता है कि मुझे ये चीज आनी चाहिए अगर मुझे लगता है आनी चाहिए और मैं सीख रही हूँ इट्स अ गुड थिंग बट अगर मैं इसलिए सीख रही हूँ क्योंकि मेरे फ्रेंड को आती है वो रॉन्ग है सो इम्प्रूव जब आप अपने आप को करते हो वो आप इसलिए करते हो क्योंकि आप अपना बेटर वर्जन बनना चाहते हो दैट्स गुड बट इफ यू आर वर्किंग ऑन योरसेल्फ बिकॉज यू वांट टू बिकम अ कॉपी कैट और यू वांट टू शो द अदर पर्सन दैट यू आर ग्रेट देन इट्स रॉन्ग ओके तो सबसे पहले हमें अपने आप को अपने जैसे जैसे हम हैं हमें हमेशा वैसे एक्सेप्ट करना चाहिए ओके और हम सब में कोई ना कोई स्पेशल क्वालिटीज गॉड ने डाली हैं जो हम एक दूसरे से अलग बनाती हैं राइट सो व्हाट यू विल डू नाउ इज आई शेयर द स्क्रीन विद यू अब आप सोचो कि ऐसी क्या क्वालिटीज हैं जो आप में स्पेशल हैं और जो आपको प्राउड फील कराती हैं ओके सेंटर में मैंने गर्ल बनाई है आप कुछ भी बना सकते हो कोई भी शेप बना सकते हो एंड देन यू कैन राइट आई एम हैप्पी टू बी माई सेल्फ और आप अपनी क्वालिटीज लिख सकते हो कि क्या चीज है जिस पर आप प्राउड फील करते हो या अपने आप से हैप्पी हो फॉर एग्जाम्पल इफ यू आस्क मी रीडिंग सो आई कैन राइट रीडिंग एंड आई कैन मेक अ बुक तो आप लिखेंगे भी और आप पिक्चर भी रिप्रेजेंट करेंगे देन अनदर क्वालिटी क्रिएटिविटी सो क्रिएटिविटी के साथ मैं पेंट ब्रश बना सकती हूँ या मैं राइटिंग नोट पैड बना सकती हूँ राइट देन अनदर क्वालिटी दैट्स देयर विद मी इज रिफ्लेक्टिव आई थिंक अबाउट थिंग्स बिफोर आई टेक डिसीजंस ओके आई रिफ्लेक्ट ओवर माई एक्शंस सो रिफ्लेक्टिव तो मैं ऐसे सोचने वाला साइन बना सकती हूँ सो यू कैन बी क्रिएटिव इन एक्सप्रेसिंग इफ यू नीड सर्टन वर्ड्स का हेल्प दे आर हियर So creative, confident, focused, caring, goal-oriented, happy, honest, sensitive, doesn't give up, eager to learn, open-minded, imaginative, hopeful, calm, striving, fair, loyal, forgiving, passionate, positive, kind, funny, leader, patient, curious, spiritual, humble, supportive, dependable, hardworking. आप इनमें से words लिख सकते हैं। इनमें से qualities लिख सकते हैं। अपनी मर्जी से क्वालिटीज लिख सकते हैं दिस इज वॉट यू हैव टू डू सो क्विकली मेक इट ऑन द शीट एंड कंप्लीट इट एज अ होमवर्क एंड बी एज क्रिएटिव एज यू वॉन्ट टू बी एज कलरफुल एज क्रिएटिव अमृत आपने स्क्रीन शॉट ले लिया है आपने ये काम करना है और मुझसे नेक्स्ट क्लास में शेयर करना है सो यू हैव टेकन द स्क्रीन शॉट ऑफ इट Quickly do it, quickly make the outline or take the screenshot, whatever you're comfortable with. So this you will be doing as a homework and we'll discuss it in the next class. Okay, so I'm writing the homework, complete the activity. I'm happy to be myself by writing and drawing your qualities you are proud of.
Okay, is the homework clear to all of us? Sabko samajh aa gaya? Anyone wants to say anything? Any doubt if you have? Kar loge aap? Vanshika, you may unmute. Okay, Ananth is clear. Ma'am, where we have to do this work? On sheet or rough notebook, beta? Okay, ma'am. Okay. Yeah. And be as colorful and creative you can be, because you're writing about yourself. And it should show that you're happy with what you are. And the story that I had shared with you is there in your book with the title Be Yourself. Okay then. See you all. Have a wonderful day. Bye-bye.